सारे भाई को भाई राम राम। भाई ये एक नगीना लेके आया भाई एक जगह से, हमारे दोस्त कहाँ से। तो भाई ये बताना कमेंट बॉक्स में क्या है कि भाई जो शौकीन रियल कबूतरबाज होंगे, जो एकदम पाले होंगे कबूतर नगीना नगीना, भाई वही सिर्फ बता पाएंगे ये कमेंट में क्या है। भाई कमेंट पे ज़रूर बताना। ये आप लोगों के लिए लेके आए शौक करवाने के लिए। भाई ये देखो और बताओ ये क्या चीज़ है। भाई ये उड़ता हुआ लड़ता हुआ दिल्ली का गिरदान कबूतर है। तो भाई बताना कमेंट में क्या चीज़ है सुनहरे पोटे का।